क्या आपकी खांसी कई दिनों से ठीक नहीं हो रही है? क्या रात में खांसी की वजह से नींद नहीं आती या फिर बार बार गले में खराश और कफ की समस्या बनी रहती है? आज के इस वीडियो में हम आपको आयुर्वेद में वर्णित कुछ पारंपरिक घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे जिनका उपयोग सूखी और गीली खांसी में किया जाता रहा है। साथ ही हम जानेंगे फिटकिरी का फूल यानी भुनी हुई फिटकिरी बनाने की विधि, काली मिर्च और मिश्री के पारंपरिक प्रयोग तथा कुछ सहायक उपायों के बारे में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। आइए समझते हैं सूखी और गीली खांसी क्या होती है। सबसे पहले यह समझ लेते हैं कि सूखी और गीली खांसी में अंतर क्या होता है। सूखी खांसी में गले में खुजली, जलन और बार बार खांसने की इच्छा होती है, लेकिन कफ नहीं बनता। वहीं गीली खांसी में कफ बनता है और खांसने पर बलगम भी निकलता है। सर्वप्रथम पारंपरिक उपाय को जानते हैं। इसमें आप आवश्यक सामग्री के तौर पर भुनी हुई फिटकिरी लगभग 50 ग्राम, देसी खांड 100 ग्राम, दोनों को अलग अलग बारीक पीस कर अच्छी तरह मिला लें और चने के बराबर छोटी छोटी गोलियां बना लें। सूखी खांसी में एक गोली लगभग 125 मिलीलीटर दूध, गर्म दूध के साथ लें। इसे रात को सोने से पहले लेना बहुत फ़ायदेमंद है। वहीं गीली खांसी में यह गोली को लगभग 125 मिलीलीटर गर्म पानी के साथ रात को सोते समय लीजिए, बहुत फ़ायदा करेगा, बहुत फ़ायदेमंद है। आइए समझते हैं फिटकिरी का फूल कैसे बनाते हैं। हम जानते हैं कि भुनी हुई फिटकिरी, सबसे पहले फिटकिरी को बारीक पीस लें। अब इसे लोहे की कढ़ाई या तवे पर हल्की आंच पर रखें। धीरे धीरे फिटकिरी फूलने लगेगी और उसका पानी निकल जाएगा। आवश्यकता पड़ने पर इसे धीरे धीरे चलाते रहें। जब यह पूरी तरह सूख कर फूल जाए तो इसे ठंडा करके पीस लें। अब इसे किसी कांच के साफ और सूखे बर्तन में सुरक्षित रख लें। इसी को भुनी हुई फिटकिरी या फिटकिरी का फूल कहा जाता है। पारंपरिक मान्यता है कि आयुर्वेदिक ग्रंथों में इसका वर्णन पुरानी खांसी, कफ तथा श्वास संबंधी कुछ समस्याओं में लाभकारी बताया गया है। हालांकि प्रत्येक व्यक्ति की स्थिति अलग हो सकती है, इसलिए लंबे समय तक रहने वाली खांसी में चिकित्सीय सलाह लेना आवश्यक है। एक अन्य विधि के तौर पर काली मिर्च और मिश्री का सेवन बहुत उपयोगी माना गया है। काली मिर्च और मिश्री को बराबर मात्रा में पीस लें। इसमें थोड़ा सा देसी घी मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना लें। एक एक गोली दिन में 4 बार धीरे धीरे चूस सकते हैं। पारंपरिक रूप से इसका उपयोग सूखी और गीली दोनों प्रकार की खांसी में बहुत उपयोगी है। एक अतिरिक्त उपाय के तौर पर यदि ये सब सामग्री उपलब्ध ना हो तो मुनक्का बहुत फ़ायदेमंद है। जी हाँ, मुनक्का के बीज निकाल कर उसमें एक साबुत काली मिर्च रख दीजिए और इसे अच्छी तरह चबाकर सेवन कीजिए। कुछ दिनों तक इसका प्रयोग करने का वर्णन आयुर्वेद में मिलता है, जो बहुत लाभकारी है। इसके अलावा एक सहायक उपचार के बारे में मैं आपको बताता हूँ। जी हाँ, सरसों के तेल का पारंपरिक प्रयोग बहुत उपयोगी है। स्नान करने से पहले सरसों के तेल की एक एक बूंद दोनों नथुनों में लगाने से बहुत आराम मिलता है। वहीं बच्चों के लिए बच्चों के पैरों के तलवे पर दिन में 3 से 4 बार सरसों के तेल की हल्की मालिश करने पर बहुत लाभकारी है। इसके अलावा आप महत्वपूर्ण सावधानियां बरतेंगे, जैसे कि यदि खांसी 3 सप्ताह से अधिक समय तक बनी रहे या फिर सांस लेने में बहुत तकलीफ़ हो रही हो, तेज़ बुखार आ रही हो, खून वाली खांसी आ रही हो या बच्चों को बार बार सांस फूल रही हो तो तुरंत चिकित्सीय सलाह लें। इसके अतिरिक्त यदि आपको फिटकिरी, काली मिर्च या किसी भी सामग्री से एलर्जी हो तब इसका प्रयोग ना करें और चिकित्सीय सलाह अवश्य लें।
दोस्तों, आज आपने सूखी और गीली खांसी के कुछ पारंपरिक घरेलू उपायों के बारे में जाना। याद रखिए, घरेलू उपाय सामान्य स्थितियों में सहायक होते हैं, लेकिन लंबे समय तक रहने वाली खांसी को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। यदि आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार और मित्रों के साथ शेयर करें और ऐसे ही पारंपरिक एवं स्वास्थ्यवर्धक जानकारी के लिए हमारे चैनल घर का वैद्य को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूँगा एक नई और उपयोगी जानकारी के साथ। धन्यवाद।